हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें। आइए जानते हैं इसमें कौन कौन से कलर है और इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में, और कौन कौन से वेरिएंट है और इसके प्राइस के बारे में। और फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दे।